ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि मुल्क भर में सर्दी की लहर बरकरार है। महकमा मौसमियात ने नए साल की पहली बर्फबारी का भी इम्कान जाहिर कर दिया है। सबसे पहले आपको कराची के मौसम के हवाले से खबर देते चलें। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची में सर्दी की लहर आइंदा कुछ रोज़ तक बरकरार रहेगी। आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम सर्द और खुश्क जबकि मामूल से तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। आइंदा चंद रोज़ में हवाएं 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तजावुज़ कर सकती हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 24 जबकि कम से कम दर्जा हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। नाज़रीन, अब मुल्क के दीगर हिस्सों में मौसम कैसा रहेगा इस हवाले से आपको बताएं। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज़ तक मज़ीद बारिश की पेशगोई कर दी है। लाहौर समेत मुल्क के बेशतर हिस्सों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। कसूर, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल और ननकाना में तेज़ बारिश से खुनकी बढ़ गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बारिश का इम्कान है, जबकि पीर और मंगल को गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के है। मुल्क में आज से नए साल 2021 की पहली बर्फबारी का भी इम्कान जाहिर किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान, दीर, स्वात, कुर्रम समेत पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का इम्कान है, जबकि मूसलाधार बारिश से कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग का खतरा पैदा हो गया है। आज दाखिल होने वाला मगरिबी हवाओं का सिलसिला आइंदा 24 घंटों के दौरान बलाई इलाकों में भी फैल जाएगा, जिसके बायस गिलगित बल्तिस्तान और कोहिस्तान में बारिश और बर्फबारी मुतवक्के है।